इस ड्रेनेज होल से काफी दिनों से कुछ अजीब आवाजें सुनाई दे रही थी। तो इसी की जांच करने के लिए ये लोग यहाँ पर कुछ खाना रखकर कैमरा सेट कर देते हैं और फिर अंधेरे में एक आग चमकते हुए दिखाई देती है। फिर एक ज़ॉम्बी की तरह दिखने वाली डॉगी निकल कर आती है। ये डॉगी काफी भूखी थी, इसलिए तुरंत खाना खाने लगती है और अपनी प्यास बुझाने के लिए ड्रेनेज का गंदा पानी भी पी लेती है। क्योंकि इस डॉगी की हालत बहुत ज्यादा खराब थी, इसलिए ये भले लोग इसको तुरंत हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। आसपास के एरिया में लोगों से पूछने पर पता चलता है कि एक औरत की डॉगी काफी दिनों पहले गुम हो गई थी और काफी दिनों के बाद अपने डॉगी को वापस पाकर इसकी मालकिन भी रोने लग जाती है।